स्वागत है गाइज आपका सनी कार पार्लर में। और आज हमारे पास आई है महिंद्रा बोलेरो। इसमें कि हम लोग अभी इसमें एलॉय व्हील डाल रहे हैं, जैसा कि आप लोगों को दिखाते हैं। सबसे पहले इसके नॉर्मल जो व्हील है वो कैसे रहते हैं आपको देख सकते हैं। ये इसके नॉर्मल व्हील है और अभी हम इसमें एलॉय व्हील इंस्टॉल करने वाले हैं। ये है हमारे एलॉय व्हील जो कि अभी ये चारों चेंज होने वाले हैं हमारे बोलेरो के अंदर। तो जो नॉर्मल वाले जो अभी हमारे पास डिस्क है उसको चेंज करके हम लोग इसमें अभी एलॉय व्हील वाले ये लगा देंगे, एलॉय व्हील लगा देंगे, टायर के अंदर फिक्स कर देंगे। उसके बाद आपको इसका लुक दिखाते हैं कि जो हमारी महिंद्रा बोलेरो है वो कैसी लगने वाली है इसको चेंज करने के बाद। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं महिंद्रा की जेन्युइन एसेसरीज एलॉय व्हील है ये, जो कि अभी हम लोग चेंज करने वाले हैं इसको। ये वाले एलॉय व्हील अभी हम लोग लगाने वाले हैं अपनी महिंद्रा बोलेरो के अंदर, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी हमारा जो एलॉय व्हील है वो टायर के अंदर इंस्टॉल हो रहा है। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने एलॉय व्हील इसमें अभी फिट कर दिया है। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हैं कि चारों एलॉय व्हील हमने इंस्टॉल कर दिए हैं अपने बोलेरो में, जो कि मैं आप लोगों को दिखा देता हूं। इसी तरीके से हमारी कार कंप्लीटली